फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे होममेड स्लाइम। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी एंटरटेनमेंट वाली वीडियो देखने को मिले। चलो स्टार्ट करते हैं, लाइक भी कर देना। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं कि स्लाइम में क्या क्या डलेगा। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो है वो है फेविगम, जो कि येलो कलर में है। ओके, तो ये मुझे प्राइस इसका पड़ा था 10 रुपीज़। ये ब्लर आ रहा है। हाँ देखो फ्रेंड्स, ये देखो, ये मुझे 10 रुपीज़ में पड़ा था। लाइम फ्रेगनेंस, लेमन वाला है ना ये। नेक्स्ट हम देखते हैं बोरिक एसिड, जो कि सब लोग क्या करते हैं कि बोरिक एसिड एंड वाटर को, हॉट वाटर को मिलाते हैं और फिर एक्टिवेटर बन जाता है। आज मैं बोरिक पाउडर से ही बनाने वाली हूँ स्लाइम। ओके, तो अब हमें चाहिए होगा मॉइस्चराइज करने के लिए हमारी स्लाइम को कोकोनट ऑयल। ओके, तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं बाउल और स्पून के साथ। ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पे ले रही हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे डाल रही हूँ फेविगम। मैं यहाँ पे पहले डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, स्लाइम से खेलना किस किस को पसंद है? मुझे तो बहुत पसंद है। कमेंट में बताना कि किस किस को पसंद है, और कलर भी अपना फेवरेट कलर बताना। फिर मैं जिसने अपना फेवरेट कलर बताया ना, फिर मैं आपके फेवरेट कलर की फ्रेंड्स मैं बनाऊंगी स्लाइम। ठीक है, तो अभी तो मैं सिंपल सी बना रही हूँ क्योंकि स्लाइम में ना पहले वो आ जाता है कलर, येलो कलर का है ना। और ये देखो ग्लू कितना थिक है ये। और ओके, चलो अब हम इसकी कैप लगा लेते हैं यहाँ पे। अब मैं डालूँगी यहाँ पे, मैं स्पून से इसको मिक्स कर लेती हूँ। माय गॉड, ये तो बहुत ही ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे अब मैं स्पून से डाल देती हूँ बोरिक एसिड, बोरिक पाउडर, ये ऐसी कुछ आता है डिज़ाइन में। ठीक है, तो मैंने पहले भी स्लाइम बनाया था ना बहुत, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ही डालूँगी, हाफ टेबल स्पून ही। मतलब ज़्यादा भी नहीं डालना है आपको, इतना भी नहीं, मैं आपको दिखा देती हूँ। ठीक है, हमें कोकोनट ऑयल के साथ ही इसको मिक्स करना है। इसको अपनी फिंगर पे लेके अब इसको मैं डाल। ओके, इतना हमारा बहुत रहेगा। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मैं करूँगी यहाँ पे कोकोनट ऑयल। मैंने यहाँ पे 1 से 2 ड्रॉप्स डाला है। अगर हमारा बोरिक पाउडर कम पड़ेगा तो हम और डालेंगे। लेट्स मिक्स। ओ माय गॉड, ये कैसा हो गया? हाँ फ्रेंड्स, ये बन जाएगा ये देखो फ्रेंड्स। लेट्स मिक्स वेल। फ्रेंड्स, जब तक मैं इसको मिक्स कर रही हूँ, जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर देना और लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में। वीडियो को शेयर करना, फिर आप भी बनाना स्लाइम। आप भी मुझको देख के बना सकते हो फ्रेंड्स स्लाइम। देखो कितनी अच्छी, ब्लर आ रहा है फ्रेंड्स, अभी रुको। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे टेबल पे निकाल ली है अपनी स्लाइम। सो फ्रेंड्स, मैंने तो अभी इसको टेबल पे डाल दिया है। ओके, तो अभी मैं जो स्पून का बैक साइड होता है ना, ये वाला साइड है ना, उससे मैं इसको राउंड कर रही हूँ ताकि ये और थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। ठीक है, वैसे तो ये सॉफ्ट था। ये देखो, मैं आपको दिखाती हूँ जूम करके। ये देखो कैसा लग रहा है ना। ये देखो कितना सॉफ्ट है ये, आप देख सकते हो, है ना। ठीक है, तो अभी मुझे ना थोड़ा सा स्टिकी लग रहा है, ये देखो। तो इसमें अगर आपको स्टिकी लग रहा है तो नो प्रॉब्लम, ये अभी आपका वेस्ट नहीं हुआ। हम इसमें कोकोनट ऑयल डाल देंगे
ये वेस्ट नहीं हुआ है फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा बना है, मैंने बना के देखा था। ओके तो अब ठीक है, तो अभी मैं इसको इस पर डाल देती हूँ और मैंने ना इसको ढक कर भी रखा था 3 से 2 मिनट। ठीक है, तो चलो अब हम इसको ढक के देखते, फिर देखते इसका रिजल्ट। सो फ्रेंड्स, मैंने इसको छू कर देखा, आई कैन टच्ड एंड ये बहुत सॉफ्ट था। ठीक है, तो मैंने सोचा कि मैंने अभी तो इसमें ऑयल डाला है और ये मतलब चिपक नहीं रहा था, मतलब स्टिकी नहीं था और इतना सॉफ्ट था फ्रेंड्स। ये तो सक्सेसफुली हुआ है ना। तो ऐसी और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए जस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। बाय बाय फ्रेंड्स।